कैसी भी खांसी हो जड़ से ख़त्म कर देगा ये आसान घरेलू उपाय। कौन सा है वो घरेलू उपाय, आइए जान लेते हैं। आज के इस प्रदूषित वातावरण में बहुत से लोग सर्दी खांसी की समस्या से पीड़ित हो जाते हैं। हालांकि यह एक गंभीर बीमारी नहीं है, लेकिन अगर समय रहते इस समस्या का इलाज नहीं किया गया तो इससे व्यक्ति की तकलीफ़ और बढ़ सकती है। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी खांसी जल्दी से ठीक नहीं होती है। खांसी ठीक नहीं होने पर बहुत से लोग बाज़ार में मौजूद केमिकल युक्त दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, इन केमिकल युक्त दवाओं के इस्तेमाल से आपके शरीर में साइड इफ़ेक्ट होने का खतरा भी होता है। अगर आप ऐसे किसी भी खतरे से बचना चाहते हैं तो आपको हमेशा ही आयुर्वेदिक दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसके इस्तेमाल से आपकी खांसी जल्दी से ठीक हो जाएगी। उसके बारे में जानने से पहले आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल डेली लाइफ टिप्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए। आइए शुरू करते हैं। इस उपाय को करने के लिए सबसे पहले केले के 2 सूखे पत्ते को लें। फिर इन पत्तों को साफ पानी में अच्छी तरह से धो लें। अच्छी तरह से धोने के बाद इसे सूख जाने दें। सूख जाने के बाद इन पत्तों को आग में जलाकर राख बना लें। राख बन जाने के बाद इसमें 250 ग्राम शहद डालकर अच्छी तरह से मिला दें। फिर इस तैयार मिश्रण को एक साफ बोतल में रख दें और रोज़ सुबह शाम इस मिश्रण का सेवन करें। कुछ दिनों तक ऐसा करने से आप देखेंगे कि आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। आप इसका 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच शाम लें। तो दोस्तों, ये थी मेरी वीडियो। यदि आपको इस वीडियो से कोई जानकारी मिली है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए तथा शेयर कीजिए अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ, ताकि उन्हें भी इस जानकारी का पता चल सके और वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और मेरे इस YouTube चैनल डेली लाइफ टिप्स को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए।